आज हम बनाने जा रहे हैं उपमा। उपमा बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 1 कटोरी सूजी, करी लीव्स, 4 से 5 हरी मिर्च, 1 कटोरी प्याज, नमक, राई, उड़द दाल 1 चम्मच बड़ा, धनिया, कुकिंग के लिए ऑयल और पानी। तो चलो इसे बनाते हैं। मैंने यहाँ पे पैन गरम करने रखा है, उसमें हम डालेंगे सूजी। सूजी को हम अच्छे से फ्राई करके लेंगे जब तक उसका कलर ब्राउन ना हो जाए। आप देख सकते हैं सूजी का कलर चेंज हो रहा है। उसे अच्छे से हमें फ्राई करके लेना है। थोड़ा सूजी फूल भी गया है। फिर हम इसे एक बाउल में निकाल के लेंगे। मैंने सूजी निकाल लिया है। उसी पैन में अब हम डालेंगे ऑयल। ऑयल गर्म होने दे। मैंने यहाँ पे ऑयल का इस्तेमाल किया है, आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे राई। राई को फूटने के बाद हम उसमें डालेंगे करी लीव्स और हरी मिर्च। उसे अच्छे से फ्राई होने दें। फिर हम उसमें डालेंगे प्याज। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भूनना है। प्याज को जल्दी पकने के लिए मैं इसमें डालती हूँ नमक। फिर हम इसमें डालेंगे उड़द दाल। उसे भी हम अच्छे से फ्राई होने दें। मैंने यहाँ पे उड़द दाल डाला है, आप इसमें मूंगफली भी डाल सकते हो। अच्छे से फ्राई हो रहा है। थोड़ा सा धनिया, ये सब फ्राई होने के बाद हम उसमें डालेंगे 1 गिलास पानी। पानी को बॉईल होने दें। और नमक, थोड़ा नमक हमने प्याज भूनते समय भी डाला है, ये याद रखिएगा। पानी को उबाल आने दे। पानी को उबाल आने के बाद 1-2 मिनट पकने दे। जो हमने उड़द दाल डाला है इसमें, वो भी पक जाएगा थोड़ी देर में। पानी को उबाल आ गया। अब हम इसमें सूजी डालेंगे। हिलाते रहना है अच्छे से सूजी जब तक मिक्स ना हो। आप देख सकते हो अच्छे से मिक्स करके इसको ढक के रखना है 2 से 5 मिनट तक। 2 या 3 मिनट के बाद हम इसे खोल के देखेंगे। आप देख सकते हो सूजी फूला है।
आपका उपमा तैयार। अब हम इसे सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू।